बारिश की रात थी। गांव की सड़क पर एक बैल दौड़ता हुआ जा रहा था। पांव कीचड़ में धंसे, कपड़े भीगे, मगर हाथ में एक पुरानी चप्पल मजबूती से पकड़ी थी। वो चप्पल उसकी मां की थी, जो उसे बचपन में दिया करती थी कि ये किस्मत की निशानी है बेटा, जहां भी जाना इसे साथ रखना। सालों बाद जब वो कामयाब होकर वापस लौटा, मां नहीं थी, मगर वो चप्पल अब भी थी और उसकी खुशबू में मां की दुआ छुपी हुई थी।